close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. का द बर्ड्स चैनल में स्वागत है। मेरे पास कुछ पिजन हैं, मद्रासी भी हैं, पंजाबी भी हैं और एक दो देसी भी हैं। मैं उनमें से कुछ पसंद के हैं, लाल मद्रासी हैं। आपको उनका मैं शौक़ कराता हूँ, आप देखें और कृपया मुझे बताएं, उनके बारे में कमेंट्स लिखें। ये नस्ल क्या है, कैसी है, और मुझे ज़रूर बताएं। मैं अपने जो है लाल मद्रासी आपको दिखाता हूँ। ये है लाल मद्रासी, ये देखें, इसकी आँख देखें आप। और ये इसके पर हैं। ये नर है और इसको मैं जामा मस्जिद से लेके आया था। ये इसके पंजे हैं, थोड़े बीट लगी हुई है, मोमियो चौंक पंजे का है। ये मेल है। ये मादिन है जो मैं इसको जामा मस्जिद से लाया था जोड़ा। ये इसकी आँख है। ये इसके पर है, कैच किया हुआ है। वाइट पंजे हैं, हाथ में पकड़ता नहीं हूँ इसलिए ज़्यादा छटपटा रही है। ये पहला एक जोड़ा लाया था, उसके बाद इनसे कुछ बच्चे निकले लाल। एक अंदर है, एक इधर बैठा है, और छोटे बच्चे भी हैं इधर निकले हुए हैं। इधर उसको दिखा होने वाले खाने में हैं। दो बच्चे हैं। आप इनको देखो और बताओ कि कैसे हैं, और मुझे कमेंट्स में लिखो। और भी आपको अगली वीडियो में कुछ और दूसरी नस्ल भी दिखाऊंगा जो पंजाबी हैं, मद्रासी भी दिखाऊंगा। आज ये लाल देख के मुझे बताना।